बस खलास हो गया। इस बार छिनार वाला सिंधई करने लगता है तुमको। ना ना आप हो बोलो एक तेरा नाम करना नहीं इतना मैं अरे साला बहुत तो आया उठ बैठ कर पड़ेगा मतलब बिल्डिंग लगना है कि कभी लगना है बिल्डिंग देखना है कि कभी देखना है कौन सी क्लास में इस बार वेल्डिंग लेकिन बहुत फ्रेश आया है। इस बार वेल्डिंग बहुत अच्छा हुआ है इस बार ना एक जितना मेरा होगा उतना ज़्यादा पता रहेगा ना मेरे को बोलो इधर मत आइए क्लियर है नहीं मारो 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 ना मराइलो डूब जाए फोर सिटी मन ज्वाइंट हो चाहे वो हाथ पास में चाहे वो फिगर में हो उसको रूट तक ही कटिंग करते वो बढ़िया रहता है कोई डाउट ना रहे बाद में पता चला कि रूट में था हाथा पास तक कटिंग किए थे पार्सली इसीलिए नहीं रखना चाहिए पूरा ज्वाइंट का कटिंग करें बिल्कुल सही रहता है वो
क्या हुआ, स्लैग था क्या? ज़्यादा डेप्थ में पोरोसिटी था, निकल गया या है अभी? ठीक है, प्रॉपर है, वेरी गुड। काम को ध्यान रखो तू न लाता तो काम करो हमारा पानी ना mana kau काम होता ya ये तो देखिए ये भाई का बात बना था कहाँ wah sinar bener wah kayak mang lawan itu wah wah
अमरावती अंतर्गत ना निकल बोलते हैं हमारा तो बहुत जल्दी हो गया और जब भी ग्राइंडर मारना है ना, ये हल्का जरूर ग्राइंडर यहाँ पे मार देना है, ये नहीं मारना चाहिए, इससे पैरेंट मटेरियल कम हो जाता है। क्योंकि यहाँ की वजह से ये आरटी में आपका शो करेगा पैरेंट मटेरियल के लिए कि पैरेंट मटेरियल कम है, और वरना बहुत बढ़िया है सब कुछ, वेरी गुड।